ये कौन रोशन कौन सा गाड़ी है बताओ बताओ बताओ। मॉडिफाइड गाड़ी है ना, मॉडिफाइड बाइक है लेकिन इलीगल है। टंकी है सिर्फ इसका बुलेट का, और बाद बाकी पूरा बॉडी इंजन चेचिस सब है कावासाकी फोरस का। कावासाकी है क्या ना, कावासाकी का फोरस। लाइट हेडलाइट डूम लगा है खाली इसका। हैवी ड्यूटी एक्सल हैवी ड्यूटी। पेट्रोल ऑफ है कर लिए अब।